दोस्तों ये तो आपने सुना ही होगा कि छिपकली अपनी पूंछ काट लेती है, लेकिन आखिर छिपकली ऐसा करती क्यों है? दरअसल जब भी छिपकली खतरे में होती है तो वो अपनी पूंछ को छोड़कर भाग जाती है ताकि हमला करने वाला कंफ्यूज हो जाए और छिपकली को बचकर भागने का मौका मिल जाए। फैक्ट नंबर 2, क्या आपको पता है कि पफर फिश दुनिया की सबसे जहरीली मछलियों में से एक है, जिसके एक बूंद जहर से इंसान की मौत तक हो सकती है। फैक्ट नंबर 3, ऑक्टोपस एक ऐसा जीव है जिसके हाथ काट देने के बाद भी हिलते रहते हैं। फैक्ट नंबर 4, सांप अपने शिकार को चबाने की बजाय सीधा निगल जाते हैं क्योंकि इनके पास चबाने वाले दांत नहीं होते। फैक्ट नंबर 5, कैसोवेरी बर्ड को दुनिया का सबसे खतरनाक पक्षी माना जाता है, जिसके पंजे किसी चाकू जैसे तेज धार वाले होते हैं।